असलामुअलैकुम जी, क्या हाल है सब भाइयों का किसान। अज की वीडियो वो जी मशीन लग गई है जी कट्टन टाइम उड़ाने ने ते वो खले गए। जी मशीन का मतलब कि काम पूरा हो गया जी। हुण वो मशीन आ रही उहदे नाल कटवावांगे अगे। ये जी थले डिगे हुए नहीं चकदी हैगी तां परों फिर वड्डी मशीन मंगवाई है जी। 3 किले नूं मशीन पा दी है, वो तो लैके जा रहे हैं मशीन छोटी क्योंकि ताई डिगे हुए हैं। चेक करो जी। दो टैंकियां हो गई ने 3 किलियां बाकी आखिरी रह गई टैंकी होगी। ट्राला भी मैं कला नंबर गया 3 किलियां जी 2 वड्डियां 2 फुल ते 1 बिल्कुल अद्धी जी निकली है। यही किसी अपनी अज की वीडियो तो वीडियो ने लाइक शेयर सबसक्राइब कर दो। दसो जी वीडियो किवें दी बनी है। अल्लाह हाफिज़।